आज हमारे पास है KTM RC 125। इसका मैं सुनाने वाला हूँ आपको एग्जॉस्ट नोट। तो कर लेते हैं इसको ऑन, देखते हैं कितने सेल्फ में चालू होती है। भाई चेक कर लो, सिंगल सेल्फ में चालू हो गई है बाइक। एंड ये चेक करो इसका थोड़ा सा एग्जॉस्ट नोट। शिवम भाई जरा रैप करना है यार इसको। बिल्कुल भाई, रैप करने के लिए तैयार हैं बिल्कुल। करो करो रैप करो, ये चेक करो बस बस बस। सो इसका ऐसा कुछ साउंड रहेगा। एंड वीडियो को कर देना आप लाइक, एंड अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना।